हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल सियाज इंटरनेशनल। आज हम लेकर आए हैं लैपटॉप जो कि ASUS का गेमिंग लैपटॉप है। मैं लैपटॉप का मॉडल नंबर आपसे शेयर कर लेती हूँ, दैट इज F6505GT। इट्स वन ऑफ द मोस्ट कॉमन मॉडल इन ASUS। ये गेमिंग का सबसे इफेक्टिव एंड इजी गोइंग अवेलेबल मॉडल है जो कि काफी पुराना है और ये जो है अराउंड 4 years बैक लैपटॉप इंट्रोड्यूस हुआ है। देख पा रहे होंगे इसमें आ रहा है पोर्ट नॉट अवेलेबल। इट मींस इसकी SSD या जो भी ड्राइव है वो इसमें वर्क नहीं कर रही है। हम इसका स्टोरेज जो है वो अभी हम रिप्लेस करेंगे। आप प्लीज बने रहिए, मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे हम इसको रिप्लेस करेंगे। मैं लैपटॉप के सारे स्क्रू डिसेबल कर चुकी हूँ। इसको ओपन कर लेते हैं सो दैट हम इसमें SSD अभी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये SSD का स्लॉट है। मैं एक बार इसकी बैटरी को जो है डिसेबल कर लेती हूँ फर्स्ट।